लेसन 2 है 5 क्लास का। बोल रहा है द स्मेल ऑफ ब्रेड, रोटी की सुगंध, ब्रेड की सुगंध, एंड और द साउंड ऑफ मनी, रुपया का साउंड। रुपया का साउंड कैसा होता है? रुपया खन खनाता है। समझ गए? तो इस दोनों का बारे में बता रहा कि कैसा कहानी है, इसको पढ़ते हैं। देयर वाज वंस, एक समय की बात है, एक बार, एक समय की बात है। अ स्टिंगी बेकर, एक कंजूस बेकर है। बेकर किसको बोलते हैं? जो पाव रोटी बनाना जानता है, जो ब्रेड बनाना जानता है ना, जो केक बनाना जानता है, जो बिस्कुट सब बनाना जानता है, उसको बोलते हैं बेकर। देयर वाज वंस अ स्टिंगी बेकर, एक समय की बात है, एक कंजूस बेकर था। बेकर कैसा था? कंजूस था। बट लेकिन ही वह बेक्ड बनाया करता था, डिलीशियस स्वादिष्ट ब्रेड, स्वादिष्ट ब्रेड बनाया करता था। मतलब एक बेकर था जो स्वादिष्ट ब्रेड बनाता था, लेकिन वो कैसा था? स्टिंगी है, कंजूस है। समझ गए? स्टिंजी। ठीक है, पढ़िए, ध्यान से पढ़िए। देयर वाज अ पुअर मैन, एक पुअर मैन था, गरीब आदमी था। पुअर गरीब, मैन आदमी। देयर वाज अ पुअर मैन, एक गरीब आदमी था। ही विज्ड, उसको इच्छा होती थी, उसको इच्छा हुई। विज्ड का मतलब हुआ, इच्छा हुआ। क्या इच्छा हुआ? टू इंजॉय, खाने का। यहाँ इंजॉय का मतलब हुआ खाने का, उसको इच्छा हुआ। क्या चीज़ खाने का इच्छा हुआ बच्चा? तो स्वीट स्मेलिंग, स्वीट यानी मीठा मीठा, सोंधा, स्मेलिंग सुगंध देने वाला ब्रेड खाने का इच्छा हुआ। ये ब्रेड कौन बना रहा है? बेकर बना रहा है। तो बेकर जब ब्रेड बनाता है ना, तो उससे खूब सुंदर मीठा मीठा, देखो स्वीट स्मेलिंग, मीठा मीठा सोंधा स्मेल आता है। उस ब्रेड खाने का इच्छा हुआ। किसको? पुअर मैन को, गरीब आदमी को। बट लेकिन ही डिड नॉट हैव, उसके पास में नहीं था। डिड नॉट हैव, उसके पास नहीं था। एनी मनी, पैसा नहीं था, कोई भी पैसा नहीं था। सो इसलिए उसको इच्छा तो होता था खाने का। जैसे तुमको इच्छा हो जाएगा रसगुल्ला खाने का, लेकिन तुम्हारे पास पैसा नहीं रहेगा तो रसगुल्ला खा पाएगा? तो वैसे ही ये क्या करता था, फिर दुकान के बाहर खड़ा रहता था। वही बता रहा। सो इसलिए ही वुड स्टैंड, वह खड़ा रहता था आउटसाइड, बाहर में। द बेकरी, बेकर के दुकान को बेकरी बोलते हैं। बेकरी के बाहर खड़ा रहता था, आउटसाइड, बाहर में। द बेकरी, बेकरी के, एवरीडे, प्रतिदिन। तो बेकरी के यानी बेकर के दुकान के बाहर में रोज खड़ा रहता था। इंजॉइंग द नाइस स्मेल, और आनंद उठाया करता था। नाइस स्मेल, मीठे मीठे सुंदर सुगंध जो है ना, स्मेल का मतलब सुगंध, नाइस का मतलब अच्छा, अच्छे सुगंध का। ऑफ बेकिंग ब्रेड, ब्रेड का जो बेकिंग हो रहा था ना, उसको पका रहा था ना, जब ब्रेड को सेका जाता है, बनाया जाता है ना, तो उस बेकिंग ब्रेड को का सुगंध का एंजॉय करता था रोज, दुकान के बाहर खड़ा रह करके। पैसा तो था नहीं तो खाता कहाँ से? तो सूंघता रहता था। द बेकर वाज वेरी एंग्री, द बेकर, वो बेकर जो था, वाज हो गया था, वेरी एंग्री, बहुत ज़्यादा, वेरी बहुत ज़्यादा, एंग्री क्रोधित, विथ द पुअर मैन, गरीब आदमी से। विथ मतलब से, पुअर मैन का मतलब गरीब आदमी, गरीब आदमी से बहुत ज़्यादा एंग्री हो गया था। ही फेल्ट, उसे लगा, उसे महसूस हुआ, उसको लगा, दैट की एनी वन, कोई भी व्यक्ति, हु, जो, स्मेल्ट, सूंघता है, सुगंध का मजा लेता है। किस चीज़ का मजा लेता है?
हिज डिलीशियस प्रोडक्ट, उसके स्वादिष्ट उत्पाद का, वह जो उत्पाद बनाया करता था ना, उस उत्पाद का, ध्यान से देखो, ही फेल्ट, उसे महसूस हुआ, दैट की एनीवन, कोई भी व्यक्ति, हु जो स्मेल्ट, सूंघता है, हिज, उसके डिलीशियस प्रोडक्ट को, स्वादिष्ट उत्पाद को, शुड पे, उसको पैसा देना चाहिए, फॉर द स्मेल, सूंघने का। खाता तो नहीं है लेकिन सूंघता तो है ना, तो सूंघता है तो उसको पैसा देना चाहिए। सो इसलिए ही, उसने, ही टुक, वह ले करके गया, द पुअर मैन, पुअर मैन को, टू कोर्ट, कोर्ट के, उस पर केस कर दिया। तू सूंघै छी न, पैसा नहीं दै छी तो पैसा नहीं, ऐसा बात है, समझ गया। द जज, जज जो था, हियर्ड, उसने सुना, द बेकर्स, बेकर के, कंप्लेंट, शिकायत को, पेशेंसली, इसको क्या पढ़ेंगे, पेशेंसली, कंप्लेंट, शिकायत, पेशेंसली, ध्यान से, धीरज धर करके सुना। देन, तब, ही, उसने, किसने, जज ने, आस्क्ड, पूछा, द पुअर मैन, गरीब आदमी से, डू यू हैव एनी मनी, क्या तुम्हारे पास रुपया है थोड़ा भी। डू, क्या, यू हैव, तुम्हारे पास में है, एनी मनी, कोई भी रुपया। तो जज पूछ रहा है, डू यू हैव एनी मनी, डू क्या, यू हैव, तुम्हारे पास में है, एनी मनी, कोई भी रुपया। द पुअर मैन, द पुअर मैन, गरीब आदमी जो था, सर्ज्ड, सर्ज्ड का मतलब हुआ ढूंढा, खोजा, सर्ज्ड, खोजा, क्या खोजा, हिज पॉकेट्स, अपने पॉकेट में खोजा, क्या खोजा, पैसा। एंड, और, प्रोड्यूस्ड, निकाला, टू स्मॉल कॉइन्स, दो छोटे छोटे सिक्के, गरीब आदमी के जेब में था ना, उसने निकाला। द पुअर मैन सर्च, पुअर मैन ने ढूंढा, हिज पॉकेट्स, अपने पॉकेट में, एंड, और, प्रोड्यूस, निकाला, टू, दो, स्मॉल, छोटा सा, कॉइन्स, सिक्के को। दिस इज ऑल द मनी, यही रुपया है, इतना ही रुपया है। दिस इज ऑल का मतलब हुआ यही सब कुछ है, क्या है, मनी, इतना ही रुपया है। आई हैव, मेरे पास में। ही सेड, वह बोला, टू द जज, जज को, टू द जज, जज को बोला। द जज, जज ने, टुक, ले लिया, द मनी, पैसा को, फ्रॉम द पुअर मैन, फ्रॉम, से, किस से, पुअर मैन से, गरीब आदमी से। द बेकर, अब बेकर जो है ना, वाज डिलाइटेड, खुश हो गया। काहे खुश हो गया, बेकर सोच रहा है कि ये बाबू अब जज उससे 2 सिक्का लिया ना तो हमको दे देगा, इससे यही सोच करके खुश हो गया। द जज टुक, जज ने ले लिया, द मनी, पैसा को, फ्रॉम द पुअर मैन, गरीब आदमी से, फ्रॉम मीन से। द बेकर वाज डिलाइटेड, बेकर खुश हो गया था। ही स्माइल्ड, वह मुस्कुराया। कौन मुस्कुराया, बेकर, स्माइल्ड, मुस्कुराया। एंड ईगरली, एंड, और, ईगरली, अधीरतापूर्वक, धड़फड़ा करके, है ना, हेल्ड आउट हिज हैंड, अपना हाथ आगे बढ़ाया, हेल्ड आउट, आगे बढ़ाया, हिज हैंड, अपना हाथ को, किसके तरफ, जज के तरफ। टू टेक द मनी, पैसा लेने के लिए, टू टेक, लेने के लिए, द मनी, पैसा को, फ्रॉम द जज, जज से, फ्रॉम मीन से, जज से पैसा लेने के लिए, हेल्ड आउट हिज हैंड, अपना हाथ आगे बढ़ाया। बट, लेकिन, द जज, जज ने, डिड नॉट गिव, नहीं दिया, मनी, पैसा को, टू द बेकर, बेकर को।
ही ओनली, उसने केवल, जिंगल्डेड, खन खनाया, पैसा हाथ में लेकर के ऐसे ऐसे आवाज़ कराया, पैसा को टकराया ना तो पैसा आवाज़ कर किया। जिंगल्डेड द क्वाइंस, सिक्के को, टुगेदर, एक साथ सिक्का को खन खनाया। ही, उसने, किसने, जज ने। देन, तब, रिटर्न्ड, लौटा दिया। देम, उसको, किसको, क्वाइंस को, टू द पुअर मैन, गरीब आदमी को। ही, उसने, किसने, जज ने। देन, तब, रिटर्न्ड, लौटा दिया। देम, उसको, टू द पुअर मैन, गरीब आदमी को, टू मीन्स को। सेइंग, यह कहते हुए, सेइंग, यह कहते हुए। पनिशमेंट शुड फिट द क्राइम, पनिशमेंट, सजा जो होता है ना, शुड, उसको होना चाहिए, बिल्कुल फिट द क्राइम, जैसा अपराध होगा ना उस अपराध के हिसाब से ही सजा होना चाहिए। पनिशमेंट शुड फिट द क्राइम, जैसा अपराध वैसा सजा होना चाहिए। द प्राइस फॉर द स्मेल, सुगंध का मूल्य क्या है। पुअर मैन सूंघबे न किया है तो उसका सूंघने का मूल्य क्या है। तो द प्राइस ऑफ द स्मेल, सूंघने का दाम क्या है। ऑफ द ब्रेड, ब्रेड सूंघने का दाम क्या होना चाहिए, शुड बी, होना चाहिए। द साउंड ऑफ द मनी, पैसा के खनखनाने की आवाज़। इस सूंघबे न किया, खाया नहीं ना, उसी तरह से जैसे ये सूंघा खाली, खाया नहीं, उसी तरह से सिक्का का आवाज़ तुम सुनो, सिक्का तुमको नहीं मिलेगा। समझे। ब्रेड नहीं न मिला, सूंघबे न किया तो उसको सिक्का मिलना चाहिए नहीं, बोला तू भी सिक्का का आवाज़ सुन। ठीक बोला ना जज। तुमको मज़ा आया कहानी में, कुछ बुद्धि में गया। तो पनिशमेंट शुड बी फिट फॉर क्राइम, जैसा अपराध होगा वैसा सजा होना चाहिए।